असला मंडी पहुंच चुके हैं। मक्खी चीनी बकरियां जनाब, क्या डिमांड है? बकरे 5 खस्सी 6 बकरे। ये 5 बकरे यहाँ ये खस्सी है कंडू। ये कितने के दोंदे हैं? दोंदे कितने के 85 85 हज़ार के हिसाब से माशाल्लाह। कबन लियारी बकरी भी है। वो कहाँ पे? 2 बकरी सुए, ये 4 बकरी। 85 हज़ार रुपये। ये भी दोंदा है जी, ये खस्सी हैं 5 है, ये दोंदा है। बकरियों के इसका 75, उसका 95, इसका 85। नंबर 0311 0311 76 43 656 656 जनाब खान भाई से रब्ता कर सकते हैं आप। चाचू क्या मंगने पे इन्होंने क्या मंगने पे? 2.5 ये तैयार है लेकिन आप लवाई नहीं। अच्छा ये लेना नहीं और ये माल है। नंबर आगे 58 27 512 58 27 512। तो अमृतसरी बीतल क्या मांगने उस्ताद जी इसना? 60,000 60,000। तो काले ना खाली 60,000 कमी पेशी हो जुलसी। बहुत जल्द से। नंबर 0300 आगे 61 आगे 162। दोंदियाँ नहीं है के चौगी? ये पूरी नो, ये पूरी और चौगी है। और चौगी ये पूरी 8 दांत माशा। अस्सलाम वालेकुम। सही क्या डिमांड है? 85,000 दो आना 85 जुम्बा। नंबर जी नंबर 0345 0345 56 36 113। सारे तो सन क्या डिमांड है पहले जी? अच्छा ₹10,000 की डिमांड है सब माशाल्लाह। डिमांड है तो ये इसी तरह करते हैं लेकिन रेट खुद बनाना पड़ता है। इसका फाइनल ₹1,00,000 मांग रहे हैं माशाल्लाह।